हेलो दोस्तों, मेरा नाम फरहान, आप देख फिल्मी टेक ब्रदर। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपके लिए आया M20 की अनबॉक्सिंग प्लस रिव्यू। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं वीडियो। दोस्तों आपको सामने की तरफ मिल जाता है आपको वाटर ड्रॉप नॉच 8 मेगापिक्सल कैमरा, और साइड में आपको मिल जाता है एक सिम ट्रे। और यहाँ पे आप देखते हो ऊपर एक सेकेंडरी माइक्रोफोन, और नीचे की तरफ आपको USB-C और स्पीकर मिल जाता है, साथ ही में 3.5mm जैक के साथ। और लेफ्ट साइड में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे वॉल्यूम रॉकर्स है, और यहाँ पे देख सकते सिक्योरिटी पैच लेवल आपको फर्स्ट का मिल जाता है जनवरी। और यहाँ पे कुछ इसके स्पेसिफिकेशंस। तो चलिए और यहाँ की अनबॉक्सिंग स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों मैंने इसे परचेस किया है अमेज़ॉन से, आप लोग चाहें तो परचेस कर सकते हो। मैं इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। इसकी लाइटनिंग डील है, तो बहुत को मिलती है, बहुत को नहीं मिलती है। तो देख लीजिए, अगर आपको मिल जाती तो आपका लक, नहीं तो फिर तो यहाँ पे देख सकते हैं। मैं आपकी इजीली से रैपिंग हटा देता हूँ, झगड़ की रैपिंग हो गया, तो मैं इसकी सील प्रूफ कर देता हूँ। ये मैंने हटा दिया, और चलिए निकल गया भाई ऊपर भी। यस, मैं इसको भी हटा देता हूँ। जल्दी चलिए, जल्दी। तो ये भी हट गया। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं स्पेसिफिकेशन जो ऊपर है, वी डिस्प्ले, डुअल कैमरा, 5000 mAh की बैटरी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मोबाइल, इसकी जो स्क्रीन है वो 6.3 इंचेस की स्क्रीन है। पीछे आपको 12+5 मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है डुअल सेटअप के साथ, और फ्रंट कैमरा आपको 8 मेगापिक्सल का मिल जाता है। और इसमें आपको एंड्रॉयड मिल जाता है, एंड्रॉयड ओरियो, और इसका आपको अपडेट भी मिलेगा शायद एंड्रॉइड 5 के साथ। अगर मिल गया तो बहुत सही आ जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं इसको बूट हो गया, ये फोन चार्जिंग है, यस। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे वॉल्यूम रॉकर्स। तो अपन फ़ोन साइड में रख लेते हैं और चार्जर पे नज़र डाल लेते हैं। और ये चार्जर जो है फास्ट चार्जर है दोस्तों, ये क्लियरली मेंशन किया था डिस्क्रिप्शन में। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फास्ट चार्जर है। और यहाँ पे जैसे क्या है ऊपर लिखा हुआ भी है फास्ट चार्जर बोल के, मुझे नहीं पता आपको दिख रहा है या नहीं दिख रहा, तो देख के बताना, इन्फॉर्मेशन बताना। और इससे मुझे पर 2 है, मैं इसे नहीं निकालूंगा अभी, क्योंकि मेरे पास पहले से ही एक है, एक या 2 या 3 कितने बताएंगे। इसको हम स्टार्ट कर लेते हैं। ओपन हो गया मोबाइल, तो स्टार्ट किया, जल्दी जल्दी जल्दी, यस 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 यस, ये भी हो गया। चलो जल्दी से नेक्स्ट, जस्ट सेकंड, जल्दी नेम फैजान खान, यहाँ पे टाइप कर लेते हैं फैजान खान। नेक्स्ट, ये इसमें टाइम बहुत लगता है। फिर मैं पिन चाहिए हमें, नेक्स्ट पिन इसका पासवर्ड भी रख लेते हैं, 1 2 3 को कंटिन्यू। अब वो हम हमारी फिंगरप्रिंट लगा देते हैं, तो वो सब भी काम करना। तो चलिए बारह जल्दी से होगा। तो अब हम नहीं बस एक बात बस है हमें। तो नेक्स्ट स्किप, ऑल डन, यस। तो अब हम हमारा मोबाइल देख लेते हैं एक बार, उसका फर्स्ट लुक कैसा आता है। तो ये रहा है सैमसंग गैलेक्सी M20 का फर्स्ट लुक। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, सेटिंग्स आपको दिखाएगा एक मिनट। बस अब हम जरा इसका कैमरा पे एक बार कर लेते हैं दोस्तों। तो कैमरे में आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे कैमरा एकदम क्लियर कैमरा आप लोग को दिख रहा ही होगा। तो रेयर कैमरा तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको उसके लास्ट में शॉर्ट्स दे दूँगा। तो अब हम यहाँ से सेल्फी ले लेते हैं एक बार हमारी लाइव फोकस पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं बैकग्राउंड अच्छे से ब्लर हुआ है,
फ़ोटो भी बहुत अच्छी है ये, और आप यहाँ पे मेरे हेयर्स देख के पता ही लगा सकते हैं कि डिटेल्स भी बहुत अच्छी है। तो बस ये हम बैक कर लेते हैं, आपको लास्ट में देता हूँ। और जैसे कि मैं तो भूल ही गया, आपको ये बॉक्स में क्या है बताना, कि भाई से हम ऊपर कर लेते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ मैनुअल गाइड्स, क्विक गाइड, रीजनल गाइड, वो वारंटी कार्ड। बस दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बस तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।